Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Today we will start lecture number 32. And this is the last lecture of our course. So we don't have a new topic. What we will do in today's lecture, actually we review what we covered previously in 31 lectures. So we have all the discussions relating to the delivered lecture. So we started this course from lecture number 1, and in lecture number 1 naturally we have introduction related to the course instructor as well as about the course. And after that we started a discussion about defining marketing for the 21st century. The mean, because this is the first lecture, so in this lecture we covered a few definitions, or to some extent this is the introductory lecture. And what we covered, the main topic that we covered in this lecture, was why is marketing important. We started a very basic definition, why is marketing important. Then what is the scope of marketing? Naturally, if you are studying marketing or you have a course on marketing, why you are studying marketing, what will be the scope of marketing in your career. Then we have a discussion about what are some fundamental marketing concepts. Again, the main objective is to just share a few basic definitions or concepts with you. Then we discuss how has marketing management changed. Then we discussed what are the tasks necessary for successful marketing management. This was our first lecture, and this is all about the basic terminology or introduction about the marketing. Then we have lecture number 2. Lecture number 2, the title of the lecture number 2 was Developing Marketing Strategies and Plans. Here we come closer to our course title, and we share some information relating to the planning or relating to the strategies. The first topic that we covered in lecture number 2 was how does marketing affect customer value. Then we discuss how is strategic planning carried out at different levels of the organization. Again, this is the introductory lecture, and here I'm just sharing some basic terminology relating to the strategic planning. And suppose if you want to work in the planning side, so you have some idea what is strategic planning and what are the different steps involved in strategic planning. Then we also discuss the marketing plan, and even I share some sort of a template about a marketing plan. This template is a very basic template, and it's only covering the most important parts of any marketing plan. But you can customize it. It's up to you what you want to include in your marketing plan or what you want to exclude from your marketing plan. But in this lecture I just give you some information where at least you have some idea a marketing plan consists of what sort of the components. Then we move on to the some detail, and in lecture 3, gathering information and scanning the environment. At this stage we are able to realize if you want to do, you want to plan, you want to make any strategy, you need some sort of information. If you need some sort of information, then the next question is how you can get information. So in this chapter we try to find out the answer, how we can collect information to make plans. The first thing that we address in this lecture was what are the components of a modern marketing information system.
Then we discuss what are useful internal records. Actually, we are discussing the sources of information. Then we discuss what is involved in a marketing intelligence system. Here we actually emphasize more on the importance of marketing intelligence system and why the company use marketing intelligence system and how they can help them in their decision making process or in their planning. Then we discuss what are the key methods for tracking and identifying opportunities in the macro environment. And finally, we discussed what are some important macro environment development. तो इस स्टेज तक ये था कि हमने पहले कुछ इंट्रोडक्टिव चैप्टर से, जैसे फर्स्ट चैप्टर मैंने डिस्कस किया जिसमें डेफिनेशंस थी, कुछ ये था कि आजकल मार्केटिंग में क्या हो रहा है, जस्ट टू गिव यू सम आइडिया कि मार्केटिंग कितनी इम्पॉर्टेंट है और आपके कैरियर में मार्केटिंग कहाँ पर आपको हेल्प कर सकती है. उसके बाद कीपिंग इन माइंड कि जो हमारा कोर्स जो है मार्केटिंग प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन, तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो कि स्ट्रेटेजिक प्लानिंग क्या होती है, मार्केटिंग प्लान क्या होते हैं, और अगर आपको किस स्टेज पे उस पे काम करना हो तो आप उस एक मार्केटिंग प्लान प्रिपेयर कर सकें. आपको आइडिया हो कि एक मार्केटिंग प्लान में कौन कौन से कंपोनेंट्स जो उनसे हैं वो शामिल किए जा सकते हैं. लेकिन टाइम एंड अगेन आई वॉन्ट टू मेक इट क्लियर कि हर मार्केटिंग प्लान जो उनसे है वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं और आपको किस लेवल का मार्केटिंग प्लान चाहिए. मार्केटिंग प्लान 100 पेजेस का भी हो सकता है. मार्केटिंग प्लान कैन बी कंसिस्ट ऑफ ओनली फ्यू पेजेस. तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी का साइज क्या है, कितना डिटेल मार्केटिंग प्लान आप बनाना चाह रहे हैं और आपके जो प्लान है उसकी नेचर और ड्यूरेशन क्या है. फिर उसके बाद यह है कि जब आप प्लानिंग की बात करते हैं तो नेचुरली आपको उसके लिए कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए. फिर उसके लिए ये ज़रूरी है कि आपको मालूम हो कि आपके वो इन्फॉर्मेशन के सोर्सेज क्या हो सकते हैं. फिर हमने वो डिस्कस किए. इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर जो सा था लेक्चर 4, इसमें हमने उसी ही चीज़ को कंटिन्यू किया. कंटिन्यू करने से मुराद ये है कि वी विल गो इनटू द डिटेल्स ऑफ मार्केटिंग रिसर्च. कि सपोज अगर आपको मार्केटिंग रिसर्च करनी हो तो आप कैसे कंडक्ट करेंगे. तो लेक्चर 4 जो है द टाइटल ऑफ द लेक्चर 4 वाज कंडक्टिंग मार्केटिंग रिसर्च. और इस चैप्टर में हमने नेचुरली जो फर्स्ट क्वेश्चन था व्हाट इज मार्केटिंग रिसर्च, कि आपको पता होना चाहिए मार्केटिंग रिसर्च होती क्या है. उसके बाद नेक्स्ट जो था व्हाट कॉन्स्टिट्यूट गुड मार्केटिंग रिसर्च, एक अच्छी मार्केटिंग रिसर्च के कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं. इसके बाद हमने ये डिस्कस किया था मार्केटिंग रिसर्च प्रोसेस, ये वो कौन कौन से स्टेप्स जो से हैं वो मार्केटिंग रिसर्च प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं. अगर आप क्या नाम मार्केटिंग रिसर्च करना चाह रहे हैं तो आप कहाँ से स्टार्ट करेंगे और इसका लास्ट और कहाँ पर इसको एंड करेंगे. इसके बाद लेक्चर 5, इसमें टाइटल ऑफ द लेक्चर 5 वाज क्रिएटिंग कस्टमर वैल्यू सेटिस्फेक्शन एंड लॉयल्टी. जब हम इस स्टेज पर पहुंचे तो हमें इस चीज़ का बखूबी अंदाज़ा हो चुका था कि मार्केटिंग रिवॉल्व अराउंड द कस्टमर्स. फिर यह है कि अगर हम कस्टमर्स ही सब कुछ है तो हम कस्टमर्स को कैसे यानी कि सेटिस्फाई कर सकते हैं, कस्टमर की हम लॉयल्टी को कैसे गेन कर सकते हैं, कस्टमर को हम कैसे वैल्यू दे सकते हैं. तो उस पर फिर हमने डिस्कशन की थी. और हमारा जो सर लेक्चर 5 में जो सर हमारे टॉपिक ऑफ द डिस्कशन वाज व्हाट आर गुड मेट्रिक्स फॉर मेजरिंग मार्केटिंग प्रोडक्टिविटी. पहले हमने कुछ मार्केटिंग यानी मेजरिंग मेट्रिक्स डिस्कस किए थे. उसके बाद हाउ कैन मार्केटर्स असेस देयर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ऑफ मार्केटिंग एक्सपेंडिचर, कि अगर उन्हें अपनी परफॉर्मेंस देखनी है, उन्हें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देखना है मार्केटिंग पर, तो उसके लिए वो क्या तरीकाकार इख्तियार कर सकते हैं. हाउ कैन कंपनीज मोर एक्यूरेटली मेजर एंड फोरकास्ट डिमांड फ्रॉम प्लानिंग. इट्स अगेन वेरी इंपॉर्टेंट
कि यू शुड हैव सम आइडिया कि हाउ यू कैन प्रिपेयर द फोरकास्ट, हाउ यू कैन मेजर द फोरकास्ट एंड सिमिलरली हाउ कैन कंपनीज डिवेल्प ऑल दिस. सो वी डिस्कस दीज थिंग्स इन लेक्चर नंबर 5. Then we discuss what are customer values, satisfaction and loyalty, and how can companies deliver them. Again, this is the essence of this chapter, the customer value, satisfaction and loyalty. तो हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस की कि क्या होता है और how you can develop these attributes, के where you can satisfy your customer, you can increase the value of your customer, and finally you have loyal customer for your organizations. Then we started lecture number 6, and lecture number 6 topic was analyzing consumer market. And the chapter question that we address in this lecture was, how do consumer characteristics influence buying behavior? In this chapter, actually, we will go into the detail of consumer buying behavior. देखिए, आप किसी भी कस्टमर को सेटिस्फाई नहीं कर सकते, किसी भी कस्टमर को आप अंडरस्टैंड नहीं कर सकते जब तक कि आपको कंज्यूमर बिहेवियर का या मोर स्पेसिफिकली कंज्यूमर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का आपको आइडिया ना हो. हर कस्टमर जब भी उसने कोई भी डिसीजन लेना होता है टू बाय अ प्रोडक्ट, ही गो थ्रू अ सर्टन फेजेस. उसके माइंड में एक प्रोसेस चल रहा होता है जिसे हम कहते हैं कंज्यूमर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. अगर बीइंग अ मार्केटर, अगर आपको ये समझ आ जाए कि आपका कंज्यूमर ड्यूरिंग द इंटरेक्शन वो किस स्टेज पर है, तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा उसको सेटिस्फाई करना, उसको मुतमिन करना, उसकी जो भी इश्यूज हैं, कंसर्न्स हैं, क्वेश्चंस हैं, उनको एड्रेस करना. और अगर आप ये सारी चीज़ें कर लेते हैं, अगर आप अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर देते हैं, अगर आप उसकी जो कन्फ्यूजन्स हैं उनको आप यानी रिमूव कर देते हैं या उनके सॉल्यूशंस दे देते हैं, तो नेचुरली क्या होगा, यू आर एबल टू क्लोज द डील और यू हैव अ मोर सेटिस्फाइड कस्टमर और यू हैव अ लॉयल कस्टमर. तो इस चैप्टर में भी जो है वी एक्चुअली went into the detail of consumer buying or consumer behavior. और हमने इसमें क्या क्या डिस्कस किया. We discussed what major psychological process influence consumer responses to the marketing program. Then we discussed how do consumer make purchasing decision. And again, this is very important and this is the sense of this lecture, कि हाउ डू कंज्यूमर मेक परचेजिंग डिसीजंस. एंड बीइंग अ मार्केटर, यू शुड हैव अ वेरी गुड आइडिया अबाउट डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. द नेक्स्ट वन इज, हाउ डू मार्केटर्स एनालाइज कंज्यूमर डिसीजन मेकिंग. नाउ वी आर गोइंग ऑन द अदर साइड, कि मार्केटर जो है वो उसको कैसे एनालाइज करता है. फिर जो लेक्चर नंबर 7 और टाइटल जो था लेक्चर नंबर 7 का, that was identifying market segments and targets. देखिए, किसी भी यानी कि मार्केटर्स के लिए सबसे जो है यानी कि बेसिक और इम्पॉर्टेंट डिसीजन ये होता है कि वो सेगमेंटेशन करेगा और उसके बाद अपनी टारगेट मार्केट को डिसाइड करेगा. अगर आपने ये डिसीजन सही ले लिया, अगर आपने अपनी टारगेट मार्केट सही चूज़ कर ली, तो रेस्ट ऑफ द जो प्रोसेस जो है उसमें आपके जो चांसेस ऑफ सक्सेस जो हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे. लेकिन अगर कहीं गलती से आप अपने टारगेट मार्केट सही चूज़ नहीं कर सके, तो उसके बाद आप जितने भी प्लान्स बनाएंगे, स्ट्रेटजीज बनाएंगे, वो सारी जो हैं वो आपकी यूजलेस हो जाएंगी. यूजलेस मीन्स कि यू विल नॉट बी एबल टू अचीव यूअर ऑब्जेक्टिव्स, क्योंकि आपने जो स्ट्रेटजीज बनाई हैं वो आप बना रहे हैं एक रॉन्ग टारगेट मार्केट के लिए. टारगेट मार्केट कुछ और है, स्ट्रेटजीज आप कुछ और बना रहे हैं, प्रोडक्ट आपकी कुछ और है, और आपने एक गलत टारगेट मार्केट चूज़ कर लिए. इसलिए
बाज़ार देखने में लगता है कि ये बड़ी सिंपल सी जॉब है, लेकिन इट्स रियली वेरी इम्पॉर्टेंट एंड क्रिटिकल। दैट्स वाई दिस इज़ नॉट द डिसीजन ऑफ द ऑपरेशनल मैनेजर। अगेन, चूजिंग ऑफ द टारगेट मार्केट इज अ स्ट्रेटेजिक डिसीजन, अ डिसीजन दैट मोस्टली टेकन बाई द टॉप मैनेजमेंट। इस चैप्टर में फिर हमने व्हाट आर द डिफरेंट लेवल्स ऑफ मार्केट सेगमेंटेशन, कि उसके लेवल्स कौन कौन से हैं। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया था हाउ कैन ए कंपनी डिवाइड अ मार्केट इनटू सेगमेंट्स। कि सपोज अगर आपने मार्केट की सेगमेंटेशन करनी हो तो आपके पास क्या क्राइटेरिया है, वो कौन सी बेसिस हैं जिसकी बेसिस पर आप मार्केट को डिवाइड करेंगे इनटू डिफरेंट सेगमेंट्स। फिर उसके बाद हाउ शुड ए कंपनी चूज द मोस्ट अट्रैक्टिव टारगेट मार्केट्स। अब यह कि आपने एक मार्केट को सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया, उसके बाद नेक्स्ट टास्क जो सी है वो ये है कि आप उस यानी कि जो सेगमेंट्स हैं उसमें से कौन से सेगमेंट को आप ये समझते हैं कि वो आपकी प्रोडक्ट के लिए सूटेबल है, या जिसको आप टारगेट करेंगे, इसलिए हम उसको टारगेट मार्केट कहते हैं। अच्छा, फिर उसके अलावा हमने इसी चैप्टर में डिस्कस किया था व्हाट आर द रिक्वायरमेंट फॉर इफेक्टिव सेगमेंटेशन। देखिए, कोई भी काम है जब उसको किया जाता है तो एक अच्छा काम भी होता है और एक एवरेज काम भी होता है। जो अच्छा काम है उसके लिए शायद थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत की ज़रूरत हो, लेकिन साथ ही उसका कुछ क्राइटेरिया भी होता है। अगर आप अच्छे काम को उस क्राइटेरिया पर करेंगे तो इट विल बिकम अ गुड वर्क। लेकिन अगर आपने वो काम किया और आपको उस क्राइटेरिया का या तो मालूम ही नहीं था या आपने उस क्राइटेरिया को फॉलो नहीं किया, तो फिर क्या होगा कि आपकी वो जो सारी मेहनत है उससे काम तो हो जाएगा, लेकिन मे बी इट विल नॉट कम इन द कैटेगरी ऑफ गुड वर्क। तो यहाँ पर भी जो होता था, व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स फॉर इफेक्टिव सेगमेंटेशन, की इफेक्टिव सेगमेंटेशन की रिक्वायरमेंट क्या है। बीइंग अ मार्केटर, आपको इसका बखूबी अंदाज़ा होना चाहिए कि अगर आपने ये काम करना है तो उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। फिर उसके बाद जो है लेक्चर नंबर 8, और उसका जो टाइटल लेक्चर नंबर 8 का है, क्रिएटिंग ब्रांड इक्विटी। इस स्टेज पर हम लोग जो है वो वहाँ आ गए थे कि जहाँ पर आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो चुका था कि मार्केटिंग क्या है और मार्केटर्स का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, और प्रोडक्ट्स क्या होती हैं, ब्रांड्स क्या होते हैं, कंज्यूमर की क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं, कंज्यूमर क्या चाहता है, और कंज्यूमर की जो एक्सपेक्टेशंस हैं एक मार्केटर्स उनको कैसे अंडरस्टैंड कर सकता है और कैसे उनको फुलफिल कर सकता है। तो लेक्चर नंबर 8 में हमने क्रिएटिंग ब्रांड इक्विटी के, जहाँ पर आपने अपनी ब्रांड की जो है वैल्यू क्रिएट करनी है, और हमने यहाँ पर इस चैप्टर में ये डिस्कस किया था कि व्हाट इज़ द ब्रांड एंड हाउ डज ब्रांडिंग वर्क। हमने स्टार्ट किया था बिल्कुल बेसिक से कि ब्रांड होता क्या है। फिर उसके साथ हमने ब्रांडिंग के डेफिनेशन को डिस्कस किया कि ब्रांडिंग क्या होती है, बजाय इसके कि हम आगे जाके ब्रांड इक्विटी या ब्रांड्स में बातें कर रहे हैं और हम इस चीज़ का अंदाज़ा ही ना हो कि ब्रांड एक्चुअली होता क्या है। तो फर्स्ट और बेसिक क्वेश्चन जो था वो ये था, उसके बाद यह था कि व्हाट इज़ ब्रांड इक्विटी, ब्रांड इक्विटी होती क्या है। चलें, आप इसको डेवलप तो करेंगे वो तो बात है, लेकिन आप पहले पता तो हो। तो इसके बाद थर्ड क्वेश्चन जो हमने इस चैप्टर में डिस्कस किया था, दैट इज हाउ इज ब्रांड इक्विटी बिल्ड मेजर्ड एंड मैनेज। कि आप ब्रांड इक्विटी को कैसे डेवलप कर सकते हैं, और जब आपने डेवलप कर लिया तो फिर यह कि अगर आप उसकी देखना चाहते हैं कि जी इसकी वैल्यू क्या है, तो आपके पास क्राइटेरिया क्या, कैसे आप उसको मेजर करेंगे। और फिर उसके बाद होता है, जैसे नेचुरली कोई भी चीज़ होती है वैल्यूएबल, उसकी आप कोशिश होती है या तो उसको इम्प्रूव करें या उसको आप मेंटेन करें। तो यहाँ पे भी यह था कि आप ब्रांड इक्विटी को कैसे मैनेज करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो सी हमने इस मिनी के लेक्चर में डिस्कस की, और आपको डिफरेंट यानी कि टेक्निक्स भी बताएं कि आपने अगर ब्रांड की इक्विटी को मेजर करना है तो आपके पास वो कौन सी यार्ड स्टिक है जिसकी बेसिस पर आप उसको मेजर कर सकते हैं। हमने एक जगह पे ब्रांड हेल्थ का भी वर्ड यूज़ किया कि आपके जो ब्रांड की जो जैसे किसी भी होता है कि जी गुड हेल्थ है या बैड हेल्थ है,
सिमिलरली ब्रांड की भी हेल्थ होती है, अगर इफ़ द ब्रांड इज़ परफॉर्मिंग वेल दैट मीन्स कि ही हैज़ अ गुड हेल्थ। लेकिन अगर अनफॉर्चुनेटली ब्रांड की जो परफॉर्मेंस है वो कोई इतनी अच्छी नहीं है, फिर हम ये कहेंगे कि जी ब्रांड की जो सी हेल्थ जो सी है वो वीक है, और उसके लिए मार्केटर्स को फिर एफर्ट करने पड़ते हैं। तो हमने इस चैप्टर में ये सारी चीज़ें डिस्कस की थी, आपको डिफरेंट एग्जांपल्स भी दी थी कि ब्रांड्स क्या होते हैं, उनके ब्रांड एलिमेंट्स क्या होते हैं, और आपको कुछ विजुलाइज भी करवाए थे, कुछ ब्रांड्स स्लोगन्स भी आपको दिखाए थे। तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं इस चैप्टर में थी, और फाइनली हमने जो जब चैप्टर एंड किया था तो व्हाट आर दी इम्पॉर्टेंट डिसीजंस इन डिवेलपिंग अ ब्रांडिंग स्ट्रेटजी। क्योंकि हम लोग ब्रांडिंग से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आप ब्रांड से रिलेटेड स्ट्रेटजी बनाएंगे तो वो आप क्या बनाएंगे। फिर उसके बाद लेक्चर नंबर 9, क्राफ्टिंग द ब्रांड पोजिशनिंग। ये वही यानी कि ब्रांडिंग के सिलसिले का ये सेकेंड लेक्चर था जिसमें हमने ये डिस्कस किया था कि अगर आपने कोई ब्रांड इस्टेब्लिश कर लिया, अब आप उस ब्रांड को पोजीशन कैसे करेंगे इन द मार्केट। तो उसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन हमने जो डिस्कस किया था दैट वाज हाउ कैन अ फर्म चूज एंड कम्युनिकेट एन इफेक्टिव पोजीशनिंग इन द मार्केट। देखिए अब ये क्या है, पोजीशनिंग क्या होती है। पोजीशनिंग इज़ बेसिकली सम सॉर्ट ऑफ अ कम्युनिकेशन, आप कम्युनिकेट करते हैं विद योर टारगेट मार्केट। जैसे कुछ ब्रांड हैं वो क्लेम करते हैं कि जी वी आर हैविंग अ क्वालिटी प्रोडक्ट, कुछ ब्रांड जो से हैं वो अपने आप को पोजीशन करते हैं कि जी वी आर दी मोस्ट इकोनॉमिकल सॉल्यूशंस। कोई अपने आप को अपर एंड पे प्लेस कर रहा होता है, कोई अपने आप को लोअर एंड पे प्लेस कर रहा होता है। अब ये जो सारी चीज़ें जो सी हैं ये आप कम्युनिकेट करते हैं विद योर टारगेट मार्केट, और वही जो एट्रीब्यूट्स जो सी उन्हीं को आप हाईलाइट करते हैं इन योर मार्केटिंग कम्युनिकेशन। तो हमने यहाँ पर यही सारी चीज़ें इसमें चैप्टर में डिस्कस की थी, हाउ आर ब्रांड्स डिफरेंशिएटेड, कि अगर आपने ब्रांड्स के अंदर डिफरेंशिएशन क्रिएट करनी है तो आप कैसे क्रिएट करेंगे। और ये बहुत ज़रूरी है कि आपके ब्रांड की हेल्थ भी अच्छी होगी अगर उसमें डिफरेंशिएशन भी ज़्यादा है। जितनी ज़्यादा डिफरेंशिएशन होगी आपकी ब्रांड की और कंपीटिंग ब्रांड्स की, उतना ही ज़्यादा आपको एज मिलेगा। और अगर आपके क्या नाम में डिफरेंशिएशन का जो मार्जिन है एज़ कम्पेयर टू द कंपीटिंग ब्रांड, फिर क्या है जो कस्टमर जो है क्योंकि वो समझता है कि इसमें कोई इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, डिफरेंस नहीं है, तो वो क्या करेगा, उसको स्विचिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि वो आपका ब्रांड भी ले सकता है और आपके कंपीटिंग कोई भी ब्रांड उसको भी वो चूज़ कर सकता है। रीज़न क्या है कि बिकॉज देयर इज़ नो क्लियर डिफरेंशिएशन इज़ देयर। तो जब वो डिफरेंशिएशन नहीं है तो उसको जो भी मिल जाएगा वो उस पर स्विच ओवर कर जाएगा। इसके अलावा हमने इसमें एक और चीज़ डिस्कस की थी, व्हाट मार्केटिंग स्ट्रेटजीज आर अप्रोप्रिएट एट ईच स्टेज ऑफ द प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। हमें मालूम है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की जो सी स्टेजेज हैं, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी एंड डिक्लाइन। तो अब हर स्टेज पे जो से आपकी जो स्ट्रेटजीज जो सी हैं वो डिफरेंट होती हैं। इंट्रोडक्शन में नेचुरली आपको ज़्यादा एफर्ट करने पड़ते हैं, आपकी एडवर्टाइजिंग जो सी है वो ज़्यादा होती है, आपके एडवर्टाइजिंग बजट्स जो से होते हैं वो हाई होते हैं, मार्केट में आपकी जो प्रोडक्ट है उसकी प्रेजेंस या उसका जो शेयर होता है वो कम होता है क्योंकि वो अभी इंट्रोडक्टरी स्टेज पर है। इस तरह बाकी भी जो स्टेजेस हैं उसके हिसाब से आपकी स्ट्रेटजीज चेंज होगी। तो यहाँ पर हमने वो सारी चीज़ें डिस्कस की थी, और इसके अलावा फाइनली जो है इस चैप्टर में हमने जो क्वेश्चन डिस्कस किया था दैट वाज व्हाट आर द इम्प्लीकेशन ऑफ मार्केट एवोल्यूशन फॉर मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, और यहीं पर जाके हमने इस चैप्टर को फिनिश किया था। अच्छा, उसके बाद लेक्चर नंबर 10, सेटिंग प्रोडक्ट स्ट्रेटजी। अच्छा, यहाँ पर जो लेक्चर नंबर 10 और ऑनवर्ड जो है अगर आप देखें तो अब हम प्योरली चलेंगे, जैसे मैं मालूम है कि What is marketing? Basically, it's a marketing mix, product, price, place and promotion.
अब यहाँ पे जो लेक्चर नंबर 10 है दैट इज प्योरली एड्रेसिंग प्रोडक्ट स्ट्रेटजीज। नेक्स्ट लेक्चर जो है वो प्राइसिंग की बात करेगा और उसके बाद हमने प्रमोशन, और फिर प्रमोशन के बाद हम उसकी डिटेल में चले गए क्योंकि आपकी जो प्रमोशन है उसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, एडवर्टाइजिंग, इंडिकेटर, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन में भी उस टाइम डिस्कस करूँगा। लेकिन कहने का मकसद ये है कि चैप्टर नंबर 10 से जो है हमने एक एक जो मार्केटिंग मिक्स का कंपोनेंट था उसको हमने लिया है और हमने उसको प्योरली उसी को डिस्कस किया। जैसे लेक्चर नंबर 10 में हमने ओनली जो से हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन वॉज प्रोडक्ट, कि व्हाट इज़ प्रोडक्ट, हाउ यू कैन मेक स्ट्रेटजीज फॉर द प्रोडक्ट, हाउ कैन यू क्रिएट डिफरेंशिएशन, और ये सारी चीज़ें जो सी हैं हमने लेक्चर नंबर 10 में डिस्कस की थी। और उसमें जो क्वेश्चन हमने एड्रेस किए हुए हैं वो ये है कि व्हाट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोडक्ट्स एंड हाउ डू मार्केटर्स क्लासीफाई प्रोडक्ट्स। अब हम सिर्फ प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं, इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था हाउ कैन कंपनीज डिफरेंशिएट प्रोडक्ट्स, फिर हमने वो क्राइटेरिया डिस्कस किया कि अगर आपने प्रोडक्ट में डिफरेंशिएशन क्रिएट करनी है, क्योंकि हम मार्केटिंग में अगेन एंड अगेन मैं कह रहा हूँ कि हम डिफरेंशिएशन पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करते हैं, क्योंकि अभी प्रोडक्शन जो है आपको प्रॉब्लम नहीं है, मार्केट में किसी भी प्रोडक्ट्स का जो है वो कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और अगर आप अपने प्रोडक्ट में कोई डिफरेंशिएशन नहीं ला सकते तो फिर इसका मतलब है कि आपकी प्रोडक्ट भी मार्केट में क्या होगी, एक मी टू प्रोडक्ट होगी। मी टू की टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं कि जहाँ पर पहले ही बहुत सारी प्रोडक्ट होती हैं, एक वैसी और प्रोडक्ट आ जाती है तो उस पर हम कहते हैं मी टू प्रोडक्ट, के मैं भी अब मार्केट में आ गई हूँ लेकिन उसमें कोई फ़र्क नहीं होता। अगर आपने अपनी यानी कि एक डिस्टिंक्टिव पोजीशन क्रिएट करनी है, एक आपने सेपरेट टारगेट मार्केट डिसाइड करनी है, तो उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपके प्रोडक्ट में भी कोई डिफरेंशिएशन हो, कोई डिफरेंस हो एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोडक्ट्स। तो यहाँ पर जो है हमने वही यानी कि उसी को यानी कि एम्फेसाइज किया है कि अगर कंपनीज डिफरेंशिएशन क्रिएट करना चाह रही हैं तो वो किस किस बेसिस पर अपनी प्रोडक्ट में डिफरेंशिएशन क्रिएट कर सकती हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है क्वेश्चन दैट वाज हाउ कैन अ कंपनी बिल्ड एंड मैनेज इट्स प्रोडक्ट मिक्स एंड प्रोडक्ट लाइंस। हर कंपनी की कोशिश होती है कि जी वो प्रोडक्ट मिक्स भी डेवलप करें और अपने प्रोडक्ट लाइंस को भी इंक्रीज करें। अल्टीमेटली क्या होगा कि आपका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो जो है वो आपका इम्प्रूव हो जाता है। जब आपका पोर्टफोलियो इम्प्रूव होगा तो फिर ये है कि आपको शेल्फ पे आपकी प्रेजेंस ज़्यादा हो जाएगी और वो कस्टमर्स के जो क्या नाम है वैरायटी सीकिंग होते हैं, जो कहते हैं कि जो हमें मज़ीद वैरायटी चाहिए, आपके पास इसके अलावा कोई और चीज़ है और आपके पास क्या यानी कि एक्स्ट्रा है, तो वो जो सारी चीज़ें जो होती हैं उनको एड्रेस करने के लिए ज़रूरी है कि आप प्रोडक्ट मिक्स, प्रोडक्ट लाइंस पे काम करें और अल्टीमेटली अपनी जो प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो है उसको इम्प्रूव करें और कोशिश करें कि आप डिफरेंट किस्म के कस्टमर्स की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको आप यानी कि अंडरस्टैंड कर सकें और डिलीवर कर सकें। हाउ कैन कंपनीज कंबाइन प्रोडक्ट्स टू क्रिएट स्ट्रॉन्ग को ब्रांड्स और इंग्रेडिएंट ब्रांड्स, हमने डिस्कस किया था कि जी को ब्रांड्स किस तरह हो सकती है, उसकी आपको कुछ एग्जांपल्स भी दी थी। इसके अलावा जो एक और क्वेश्चन हमने इसी चैप्टर में डिस्कस किया था दैट वाज हाउ कैन कंपनीज यूज पैकेजिंग, लेबलिंग, वारंटीज एंड गारंटीज एज मार्केटिंग टूल्स, कि ये भी जो है ना आपके ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। नो डाउट कि वी हैव सेपरेट डिस्कशन अबाउट द पैकेजिंग, लेकिन यहाँ पर सिर्फ हमने प्रोडक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस किया था कि पैकेजिंग, लेबलिंग और वारंटीज को जो है अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। और जब आप प्रोडक्ट स्ट्रेटजीज बना रहे होते हैं तो उसमें आपने अपनी पैकेजिंग, लेबलिंग, वारंटीज, गारंटीज, इवन रिटर्न्स के मुतालिक भी आपके प्लान्स होने चाहिए। सपोज़ अगर एक बंदा किसी भी वजह से प्रोडक्ट वापस करना चाह रहे तो उसका हमारा क्या क्राइटेरिया होगा और जो प्रोडक्ट वापस आएंगी तो उसको हमने कैसे उसको मैनेज करना है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं प्रोडक्ट्स रिलेटेड वो हमने इस चैप्टर में डिस्कस की थी और वील गो इनटू द डिटेल। और हमने मार्केटिंग मिक्स का फर्स्ट पी
प्रोडर्जोन्स हैं वो इस लेक्चर में हमने कवर किया था। उसके बाद जो लेक्चर नंबर 11 था, डेवलपिंग प्राइसिंग स्ट्रेटजीज एंड प्रोग्राम्स, वी मूव ऑन टू द सेकंड पी ऑफ द मार्केटिंग मिक्स एंड दैट इज प्राइसिंग। तो हमने फिर यहाँ पर सिर्फ एक ही चीज़ के मुतालिक डिस्कशन की थी एंड दैट इज़ प्राइसिंग, कि प्राइसिंग होती क्या है, उसकी डिफरेंट टाइप्स क्या हैं, उसकी स्ट्रेटजीज कैसे बनाई जाती हैं, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। तो हमने सारे लेक्चर में वी कंसंट्रेट ओनली ऑन वन आस्पेक्ट एंड दैट इज़ प्राइसिंग। और उसमें जो हमने क्वेश्चन कवर किए हुए हैं वो ये हैं कि हाउ डू कंज्यूमर प्रोसेस एंड एवेल्यूएट प्राइसेस। पहले तो हमें बीइंग अ मार्केटर इस चीज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि जो कंज्यूमर जो उनसे है, जब वो कोई भी प्राइस होती है या उस पर जब डिसीजन लेता है तो उसके माइंड में बैकएंड पर क्या चीज़ चल रही होती है, वो कौन से क्या नाम है फैक्टर्स हैं जो उसके प्राइसिंग के जो डिसीजंस हैं उस पर उनका इम्पेक्ट है। तो इसमें जो सा एक और क्वेश्चन जो सा था वो ये था, हाउ शुड अ कंपनी सेट प्राइजेज इनिशली फॉर प्रोडक्ट और सर्विसेज। हमें मालूम है कि एक मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रेटजी होती है, एक मार्केटिंग प्राइसिंग स्कीमिंग स्ट्रेटजी होती है। तो हमने ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की थी कि आप पेनिट्रेशन स्ट्रेटजी कब यूज़ करेंगे, स्कीमिंग स्ट्रेटजीज कब यूज़ करेंगे और उसकी रीजन्स क्या हैं। हाउ शुड अ कंपनी अडॉप्ट प्राइसेस टू मीट वेरिंग सर्कमस्टांसिस एंड अपॉर्चुनिटीज। सिमिलरली हमने ये भी डिस्कशन की थी कि नेचुरली मार्केट में बाज़ुकात आपकी सिचुएशन चेंज होती है, बाज़ुकात आपके कोई अपॉर्चुनिटीज होती हैं और बाज़ुकात आपको कंपटीशन भी फेस करना पड़ता है। अगर अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो फ्रॉम प्राइसिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी स्ट्रेटजीज क्या होंगी और हाउ यू कैन टेक द एडवांटेज ऑफ द अपॉर्चुनिटीज। सिमिलरली अगर आपके सर्कमस्टांसिस चेंज हो जाते हैं, कंपटीशन आ जाता है, देन हाउ यू विल मेक अमेंडमेंट और हाउ यू कैन मॉडिफाई और चेंज योर प्राइसिंग स्ट्रेटजीज जस्ट टू बी सक्सेसफुल इन द मार्केट। तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इसको हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। और इसी तरह यह था, व्हेन शुड अ कंपनी इनिशिएट अ प्राइस चेंज। अगर इसी तरह अगर आपने प्राइस चेंज करनी है तो आप कैसे करेंगे। देखिए अगर आप कोई भी प्राइस चेंज करते हैं उसका एक इम्पेक्ट होता है मार्केट पर, कंज्यूमर उससे क्या अंडरस्टैंड करता है। अगर आपने प्राइस इंक्रीज कर दिया है तो आपका क्या ख्याल है कि कंज्यूमर पे उसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा। अगर इफेक्ट आएगा तो उसका इम्पेक्ट क्या है। कहीं ये तो नहीं कि आपने प्राइस इंक्रीज़ की और कंज्यूमर ने आपके प्रोडक्ट को ही गुड बाय कह दिए, ये ही इज़ नॉट इंटरेस्टेड टू बाय योर प्रोडक्ट एट दैट प्राइस। तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये बहुत इन्हीं के इम्पॉर्टेंट हैं और बीइंग अ मैनेजर आपको इनका बखूबी अंदाज़ा होना चाहिए, स्पेशली जब आप कोई प्लानिंग कर रहे होते हैं, जब कोई आप स्ट्रेटजी बना रहे होते हैं तो आप ये सारी चीज़ें जो सी हैं उनको देखते हैं, डिस्कस करते हैं और उनका जो इम्पेक्ट होता है आपकी कोशिश होती है कि उनके कोई ड्रास्टिक इम्पेक्ट नहीं आए, आपने उनको मिनिमाइज़ करना होता है। और वो आप मिनिमाइज़ कैसे करेंगे, जब आपको उनका अंदाज़ा हो और उसके बाद आपके पास सोल्यूशंस हों, ऑप्शंस हों। तो यहाँ पे भी हमने प्राइसिंग रिलेटेड डिस्कशन की थी। और फाइनली जो लास्ट क्वेश्चन जो हमने इसमें एड्रेस किया, दैट इज़ हाउ शुड अ कंपनी रिस्पॉन्ड टू अ कंपटीटर्स प्राइस चैलेंज। अब आपका जो कंपटीटर जो है उसने आपके साथ एक प्राइस वॉर शुरू कर दी है, वो अपने प्रोडक्ट की प्राइस कम करता जा रहा है, आप क्या करेंगे। फिर हमने उसमें डिस्कस किया था कि आप उसके मुकाबले प्राइस कम करेंगे, ज़्यादा करेंगे या कोई चेंज नहीं करेंगे या कोई सर्विसेज ऐड करेंगे। और इन सारों का अपना अपना है कि आप क्या मैसेज कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपकी जो ब्रांड है उसकी वर्थ कितनी है, आपकी यानी कि प्रोडक्ट के साथ कस्टमर की लॉयल्टी का लेवल क्या है। बास केसेस में ये भी होता है कि जी आपको कंपटीटर प्राइस कम कर रहे हैं और आप अपनी प्राइस और बढ़ा रहे हैं। अब आप मार्केट में क्या इंप्रेशन देना चाहते हैं जब आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं। आप ये बताना चाहते हैं कि जी उसने अगर प्राइस कम भी कर दी है तो उसी को रीज़न होगी, मे बी ही इज़ फेसिंग सम सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम और ही हैज़ अ इन्फीरियर क्वालिटी प्रोडक्ट, बट वी हैव अ वेरी गुड मार्केट,
our product is a very quality product. That's why even he is lowering price, we are increasing the price because we have a quality product that have no issue, and you can have 100% confidence on our product. लेकिन ये बैकफायर भी कर सकती है, ये तो आप कह रहे हैं ना. कस्टमर ये नहीं समझता, कब समझता है कि जब आपका बार्टर है उसकी और आपके प्रोडक्ट में कोई फर्क नहीं है, और वो आपके प्रोडक्ट की प्राइस कम कर रहा है एंड वो कोई यानी कि कस्टमर को कोई बेनिफिट दे रहा है, और आप उसके मुकाबले में क्या है जी, बजाय से कि आप अपनी प्राइस कम करें आपने प्राइस और कर दिया, और कस्टमर हैव अ बैड इंप्रेशन और नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ योर मूव. तो ये सिर्फ यही नहीं है कि आपने कोई काम ऐसे ही कर देना, अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं तो आपको उसके साथ कोई ना कोई सॉलिड रीजनिंग चाहिए. आपके जो प्लान्स होते हैं, स्ट्रेटजी होती है, उनको डिफरेंट डायरेक्शन से सपोर्ट मिलनी चाहिए. और अल्टीमेटली ये है कि जब आपको मार्केट में कोई भी मैसेज जाए, वो इंटीग्रेटेड मैसेज होना चाहिए कि सेम मैसेज जाए और आपके सारे जो से कस्टमर जो टच पॉइंट हैं वो उसको सपोर्ट कर रहे हो. ये सारी चीज़ें जो सी हमने डिस्कस की चैप्टर नंबर 11 में, और उसके बाद हम लेक्चर नंबर 12 में हम चले गए जी यूजिंग एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन टू बिल्ड ब्रांड्स. यहाँ पर हमने यानी कि इसको एडवर्टाइजिंग और प्रमोशन को कवर किया है एज ए थर्ड पी ऑफ मार्केटिंग मिक्स. और इसमें हमने क्या नाम डिफरेंट जो क्वेश्चन को एड्रेस किया है, हमने स्टार्ट किया वेरी बेसिक यानी कि व्हाट इज एडवर्टाइजिंग, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ एडवर्टाइजिंग. फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया द मार्केटिंग एंड प्रमोशनल मिक्सेस. ठीक है, एक मार्केटिंग मिक्स होता है, एक प्रमोशनल मिक्स होता है. तो यहाँ पर हमने प्रमोशनल मिक्सेस को हमने डिस्कस किया. फिर मार्केटिंग कम्युनिकेशन वर्सेस मीडिया, फिर व्हाट इज इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, What are the reasons for growing importance of integrated marketing communications? ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये हमने डिस्कस की लेक्चर नंबर 12 में. जब हम लेक्चर नंबर 12 में गए, जब हमने एडवर्टाइजिंग को डिस्कस किया, हमने प्रमोशनल मिक्सेस को डिस्कस किया, तो हमारे सामने एक और नया वो एक वेन्यू खुल गया. पहले तो हम सिर्फ मार्केटिंग मिक्स को समझते थे जी, यही मार्केटिंग है जैसे फोर पीस. जब हम क्या नाम प्रोडक्ट प्राइसिंग और प्रमोशन पे गए तो हमें पता चला कि जी यहाँ पर तो प्रमोशनल मिक्सेस भी हैं. प्रमोशनल मिक्सेस में क्या आपका एडवर्टाइजिंग है, आपकी डायरेक्ट मार्केटिंग है, आपकी इंटरनेट मार्केटिंग है, आपकी पर्सनल सेल है, आपकी पब्लिक रिलेशनिंग है, पब्लिसिटी है. फिर हमने देखा कि जी पैकेजिंग है, हम देखा कि इसमें तो बहुत सारी चीज़ें जो सी इन्वॉल्व हैं. अब हमें उसको भी डिटेल में स्टडी करना चाहिए, क्योंकि ये कह देना जी डायरेक्ट मार्केटिंग क्या होता है आपको कुछ पता नहीं. आप कल को कहे जी प्लान डायरेक्ट मार्केटिंग, आपको कहें मुझे तो आइडिया ही नहीं है. आपसे कोई कहता है कि जी आई थिंक कि जी पब्लिक रिलेशनिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर केस, सो लेट्स वी हैव अ प्लान फॉर पब्लिक रिलेशनिंग, और आप कहेंगे जी मुझे पब्लिक रिलेशनिंग पता ही नहीं है, आई हैव नो आइडिया व्हाट इज पब्लिसिटी पब्लिक रिलेशन. तो इस चैप्टर के बाद क्या है कि वी विल गो इन टू द डिटेल, क्योंकि इस चैप्टर में हमने कुछ नेम वेन्यू ओपन किए, एक प्रमोशनल मिक्स का, दूसरा हमने एक और वर्ड यहाँ पे यूज़ किया जो था इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन. और हमें यह भी अंदाज़ा था कि द न्यू ट्रेंड इज़ द कंपनीज आर एम्फसाइजिंग मोर एंड मोर ऑन इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन. दे आर कंबाइनिंग ऑल द कम्युनिकेशन and they want to send one single clear message to their target audience. अब उसके लिए फिर यह बहुत ज़रूरी था कि आपको इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन का बखूबी अंदाज़ा हो, क्योंकि इस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है ना हम कहते हैं कि जी आजकल इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन इज़ इन, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड टूडेज मैनेजर हैव अ वेरी गुड आइडिया अबाउट द इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन एंड देन वी आर नॉट डिस्कसिंग एनीथिंग. फिर इसलिए हमने क्या किया कि आपके जो नेक्स्ट जो से यहाँ से ऑनवर्ड जो लेक्चर्स हैं उसमें फिर हम जो है द फंक्शनल एरियाज ऑफ मार्केटिंग कम्युनिकेशन उसकी डिटेल में चलेंगे कि वो कौन कौन से फंक्शनल एरियाज हैं, क्योंकि बीइंग अ मैनेजर्स यू आर पार्ट ऑफ द फंक्शनल एरियाज. और अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि यू शुड हैव वेरी गुड आइडिया.
लेकिन अगर आपको किसी चीज़ का नॉलेज ही नहीं होगा, अगर आप उस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, आप उसको कैसे मैनेज करेंगे? हाउ यू विल मेक प्लान फॉर दोज थिंग्स? तो यहाँ पर फिर हमने उसकी डिटेल में चले गए, और यहाँ इस लेक्चर में जो है हमने जो क्वेश्चन एड्रेस किए हैं, दीज आर व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ द फंक्शनल एरियाज ऑफ मार्केटिंग कम्युनिकेशंस। पहले हमें मालूम तो होंगे वो कंपोनेंट्स कौन से हैं। फिर हमने डिस्कस किया पब्लिक रिलेशंस, पब्लिसिटी एंड पब्लिक रिलेशंस टूल्स, कि वो कौन कौन से हैं। फिर उसके बाद सेल्स प्रमोशन, इट्स टाइप्स एंड यूजेस ऑफ सेल्स प्रमोशन टूल्स, वो हमने डिस्कस किया। पर्सनल सेलिंग एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, इंटरेक्टिव एंड इंटरनेट मार्केटिंग, ये सारी चीज़ें जो सी हैं हमने यानी कि ब्रीफली आपको बताया कि जी ये भी कोई चीज़ होती है और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। फिर लेटर यानी कि लेक्चर्स में हम इनमें से हर एक टूल की डिटेल में गए, और वी हैव अ होल लेक्चर दैट इज कवरिंग अ सिंगल टूल। अच्छा, लेक्चर नंबर 14, आईएमसी पार्टनर्स एंड इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशंस, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशंस में आपके पार्टनर्स कौन से होते हैं और इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशंस कौन कौन सी होती हैं। और उसमें जो हमने जो क्वेश्चन एड्रेस किए वो था, हु आर द आईएमसी पार्टनर्स। पहली बात तो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आप अगर इंटीग्रेट मार्केटिंग कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं तो उसमें आपके साथ पार्टनर्स कौन कौन से हैं जिनको आपने साथ लेकर चलना है। अगर वो आपके साथ अलाइन नहीं है, अगर वो आपके साथ नहीं है, देन यू विल नॉट बी एबल टू मेक अ बेटर प्लान और प्लान दैट विल गिव यू सम एडवांटेज। उसके बाद हमने इसी में डिस्कस किया कि हाउ इज एजेंसी वर्ल्ड ऑर्गेनाइज। एजेंसी से मुराद ये कि एडवर्टाइजिंग एजेंसीज जो हैं कि वो कैसे काम करती हैं, वो कैसे यानी कि उनके फंक्शंस कैसे हैं। हाउ डू मीडिया पार्टनर्स फिट इन। फिर एक और जो है कि जी मीडिया, आपके कोई भी मैसेज जो है वो आपके टारगेट मार्केट तक नहीं पहुँच सकता अनटिल और अनलेस इफ यू आर नॉट यूजिंग, कोई भी अगर आप मीडिया यूज नहीं कर रहे। तो यहाँ पर हमने फिर वो चीज़ डिस्कस की, बिहाइंड द मैसेज इज द कंपनी क्लाइंट, उसको हमने डिस्कस किया। हाउ डज द एजेंसी क्लाइंट रिलेशनशिप वर्क। फिर हमने यहाँ पर आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी कि जो एजेंसी और क्लाइंट, क्लाइंट मींस के जो ऑर्गेनाइजेशंस है उसका रिलेशनशिप क्या होता है, हाउ दे वर्क। बिकॉज टुमारो इफ यू आर लुकिंग आफ्टर द योर ऑर्गेनाइजेशंस एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग एक्टिविटीज, naturally you are interacting with advertising or different marketing communication agencies. तो आपको पता होना चाहिए कि जब क्या नाम है आप एक एज ए क्लाइंट एक एजेंसी के साथ काम करते हैं तो आपका रोल क्या होगा और एजेंसी क्या सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, और अगर आपने ये काम उनसे करवाना है तो उनकी डोमेन क्या होती है। तो ये सारी चीज़ें जो सी हमने इसमें डिस्कस की थी लेक्चर नंबर 14 में। Then we move on to the lecture 15, और इसका जो टाइटल था How Brand Communication Works। जब हमने कम्युनिकेशन की बात की तो फिर हमने उसको लिंक किया ब्रांड्स के साथ, क्योंकि अगेन हम मार्केटिंग में कहते हैं जी प्रोडक्ट नहीं बनाएं बल्कि ब्रांड्स डिवेलप करें। और उसकी रीज़न क्या होती है कि ब्रांड हमेशा आपको प्रीमियम्स देते हैं, यू कैन गेट एक्स्ट्रा मार्जिन और प्रॉफिट बाई इस्टेब्लिशिंग ब्रांड्स। तो इसलिए मार्केटर्स जो प्रोफेशनल्स होते हैं उनका काम ये है कि वो ब्रांड्स इस्टेब्लिश करने पर काम करें, और जब आप ब्रांडिंग पर काम करेंगे तो फिर नेचुरली आपको यही मालूम होना चाहिए कि जी आपने जब ब्रांड इस्टेब्लिश कर दिया, ब्रांड तो बेचारा खुद तो नहीं बोल सकता, फिर आप उसकी जो भी एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग कंपेन तैयार करेंगे उसमें आपने अपने मैसेज को कैसे इनकॉर्पोरेट करना है, उसकी आपकी जो ब्रांड की जो एट्रीब्यूट्स हैं उसको आप कैसे कम्युनिकेट करेंगे फॉर योर टारगेट मार्केट। तो उसके लिए फिर ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पता हो कि जी कम्युनिकेशन कैसे काम करती है। उसके लिए हमने शुरू में एक सिंपल कम्युनिकेशन मॉडल को डिस्कस किया, जो कि हो सकते हैं आप किसी और कोर्स में भी पढ़ें या आपने पहले भी उसको यानी कहीं पर स्टडी किया हो या स्टडी करें। तो वो जो बेसिक मॉडल जो सा था, फिर उस बेसिक मॉडल को हमने इनकॉर्पोरेट किया विद ब्रांड के साथ और मार्केटिंग के साथ।
तो ये तो हाउ डज ब्रांड कम्युनिकेशन वर्क, पहले हमने वो समझा कि जी कम्युनिकेशन होती क्या है और ये काम कैसे करती है। फिर ये व्हाट आर ब्रांड कस्टमर टच पॉइंट्स। अब जो कस्टमर टच पॉइंट ये है कि ये वो हैं जहाँ पर कोई भी कस्टमर आगे कंपनी से इंटरेक्ट करते हैं। देखिए कम्युनिकेशन ऐसे ही ना कि अगर आप कंपनी के किसी रिप्रेजेंटेटिव से मिलते हैं, उस कंपनी को विजिट करते हैं, उसे कस्टमर सर्विसेज डिपार्टमेंट पे जाते हैं, उस कंपनी की वेबसाइट पे जाते हैं, उस कंपनी में आप कॉल करते हैं, उनके कॉल सेंटर में आप कॉल करते हैं, अब ये सारे क्या हैं कि आपके टच पॉइंट हैं कि जहाँ पर एक्चुअली यू आर इंटरेक्टिंग विद द कंपनी। और कम्युनिकेशन में ये बहुत ज़रूरी है कि आपके जितने भी टच पॉइंट हैं दे आर कम्युनिकेटिंग द सेम मैसेज। ये नहीं है कि किसी ने कंपनी विजिट किया, वहाँ पर किसी ने कोई बात बता दी, उसने घर जाके कॉल सेंटर में कॉल किया और उसी चीज़ को वेरीफाई करने की कोशिश की तो उसने कहा कि नहीं जी मेरे तो नोटिस में नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। फिर उसने वेबसाइट पे गया, वेबसाइट पे जाकर देखा तो वहाँ पर कोई तीसरी नई बात लिखी हुई हो, क्या हुआ? आपकी जो कम्युनिकेशन है वो इतनी वीक है, उसका जो इम्पैक्ट वो सारा जो है वो ज़ाया हो गया, क्योंकि तीन डिफरेंट आपके जो टच पॉइंट हैं तीन डिफरेंट बात कर रहे हैं, अब कस्टमर जो है वो कंफ्यूज हो गए हैं और ब्रांड जो है आपका वो एक्सपोज हो गया कि दैट मीन्स कि योर ब्रांड हैव अ वीक कम्युनिकेशन एंड इट्स नॉट कम्युनिकेशन कम्युनिकेटिंग द सिंपल स्ट्रेट वन मैसेज। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपको कस्टमर टच पॉइंट का मालूम होना चाहिए। फिर उसके बाद जो है लेक्चर नंबर 16, इसमें हमने डिस्कस किया था इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन प्लानिंग, क्योंकि ये जो कोर्स जो था इसमें क्योंकि हम प्लानिंग पे एम्फेसाइज कर रहे थे तो हम जहाँ पे कोई भी चीज़ लेकर आएंगे तो साथ ही हम उसको प्लानिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर भी ये था कि पहले आपको एक चैप्टर में हमने मार्केटिंग प्लान का बताया था, तो यहाँ पर इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन प्लान्स के अगर आपको IMC प्लान बनाना पड़ जाए तो उसको आप कैसे बनाएंगे, उसके कंपोनेंट्स क्या हैं, तो यहाँ पर वो चीज़ें डिस्कस की कि हाउ डज IMC प्लानिंग वर्क, ये काम कैसे करती है। फिर उसके बाद सेकंड क्वेश्चन, व्हाट आर द 6 स्टेप्स इन द प्रोसेस। बेसिकली देयर आर 6 स्टेप्स प्रोसेस इज देयर, तो वो आपके साथ शेयर किया गया। फिर ये था व्हाई इज इंटरनल मार्केटिंग इम्पोर्टेंस। यही जब हम कम्युनिकेशन की बात करेंगे तो कम्युनिकेशन सिर्फ यही नहीं है कि आप बाहर जो बात कर रहे हैं, पता चलेगा जी आपकी सारा जो आपके एफर्ट्स हैं, सारे आप जो रिसोर्सेज जो हैं तो एक्सटर्नल कम्युनिकेशन पे लगा रहे हैं और इंटरनल जो सी आपकी कम्युनिकेशन जो सी है वो वीक है या ना होने के बराबर है। देखिए अगर आपकी इंटरनल मार्केटिंग जो सी है वो अगर नहीं है, मींस कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को इन्फॉर्म नहीं कर रहे हैं, उनको इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं, उनको मोटिवेट नहीं कर रहे, उनके साथ शेयर नहीं कर रहे कि जी आपकी कंपनी की क्या प्रोग्रेस है, आपकी कंपनी की प्लानिंग क्या है, तो अल्टीमेटली मे बी over the years they will become demotivated and start taking interest in the other companies। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इंटरनल मार्केटिंग करें और अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं, स्टाफ है, उनको भी साथ लेकर चलें, क्योंकि ये अगर मोटिवेटेड होंगे दे विल परफॉर्म। अगर उनको खुद अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, नो हाउ होगी तो वो तब कंज्यूमर को भी वही बात बता सकेंगे। तो यहाँ पर ये जो है कि ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी इंटरनल मार्केटिंग भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितनी ही आपकी एक्सटर्नल। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे आकर रियलाइज़ किया कि जी जब हम इसकी बात करते हैं, कम्युनिकेशन की बात करते हैं, एडवर्टाइजिंग की बात करते हैं, तो उसमें एक चीज़ जो सी है वो क्रिएटिविटी बहुत इम्पॉर्टेंट है, कि ना तो आपके मैसेज की कोई वैल्यू होगी ना आपके ऐड की कोई वैल्यू होगी कि अगर वो क्रिएटिव नहीं है। फिर हमने लेक्चर नंबर 17 में क्रिएटिविटी को एक्सप्लोर किया कि क्रिएटिविटी होती क्या है, व्हाट मार्केटिंग डिसीजंस नीड टू बी कंसीडर्ड इन प्लानिंग IMC मैसेजेस, व्हाट आर द की एलिमेंट्स इन एन IMC मैसेज स्ट्रेटजी ब्रीफ। कि अब आप जब आप कोई ब्रीफ देंगे, जब आप किसी एजेंसी को कि जी हम ये करना चाह रहे हैं, हमें आपकी से ये सर्विसेज चाहिए, तो उसको आप कैसे डेवलप करेंगे, और ये आपसे शेयर भी हुआ था और आप कुछ एग्जांपल भी दी थी। और उसके बाद ये था कि हाउ डज द क्रिएटिव प्रोसेस वर्क टू डेवलप बिग आइडियाज़।
आपको थोड़ा सा यानी कि अंडरस्टैंडिंग देनी थी कि क्रिएटिविटी भी जो है इट अ कंटिन्यूस प्रोसेस, और ये आपको कहाँ हेल्प करता है कि इफ़ यू इनक्रेज क्रिएटिविटी इन योर ऑर्गेनाइजेशंस एंड जस्ट बिकॉज ऑफ द क्रिएटिविटी यू कैन डिवेल्प अ वेरी गुड आइडिया दैट कैन टेक योर ऑर्गेनाइजेशन एट द टॉप। बहुत सारी कंपनीज हैं जिनके पास कोई एक अच्छा आइडिया आया और उन्होंने उस आइडिया की बेस पर मार्केट को कैप्चर कर लिया। इसलिए जितने भी यानी कि अच्छी कंपनीज हैं दे ऑलवेज एम्फेसाइज ऑन दी आइडिया जनरेशन और मोर स्पेसिफिकली दी क्रिएटिव आइडिया जनरेशन। लेक्चर नंबर 18, द इंटरनेट एंड इंटरएक्टिविटी। फिर जब हम यानी कि डिफरेंट चीज़ें हम डिस्कस कर रहे थे, हमने वेबसाइट की बात की, इंटरनेट की बात की, तो फिर ये भी एक हुआ कि आपको इंटरनेट पर भी एक लेक्चर दिया जाए और इंटरनेट को लिंक किया जाए कि हाउ यू कैन टेक एडवांटेज ऑफ इंटरनेट और इंटरएक्टिविटी फ्रॉम मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू। क्योंकि हर कंपनी जो है उसने अपनी वेबसाइट क्रिएट करनी है, जब वेबसाइट क्रिएट करेंगे तो डेफिनेटली दे कम्युनिकेटेड देयर मैसेज ओवर द वेबसाइट, और वो कैसे जो है अपनी वेबसाइट को या इंटरनेट को अपनी मार्केटिंग प्लान में या स्ट्रेटजीज में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू आपको इंटरनेट से रिलेटेड बहुत सी बेसिक चीज़ें बताई गई ताकि आपको आइडिया हो जाए, और जब आप कोई भी प्लान बना रहे हैं तो आपको बखूबी अंदाज़ा हो कि आपने इंटरनेट को कैसे इन्वॉल्व करना है और इंटरनेट और इंटरएक्टिविटी का एडवांटेज कैसे लेना है। और इस चैप्टर में हमने जो क्वेश्चन एड्रेस किए थे वो ये था, हाउ कैन अ कंपनी कैन इंटीग्रेट द इंटरनेट। पहली बात तो ये है कि जी आप इंटरनेट के को इंटीग्रेट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको डिफरेंट ऑप्शंस बताएं। फिर उसके अलावा ये था कि इन व्हाट वेज हैज़ द इंटरनेट अफेक्टेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, कि इंटरनेट का मार्केटिंग कम्युनिकेशन के ऊपर क्या इफेक्ट है। फिर उसके बाद हमने एक और चीज़ डिस्कस की थी, व्हाट आर द की एस्पेक्ट्स ऑफ इंटरएक्टिविटी इन इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन। और इस सारे यानी कि डिस्कशन का एक ही मकसद था कि आपको बताया जाए कि जब आप क्या नाम है कोई भी मार्केटिंग प्लान बनाए तो उसमें इंटरनेट और इंटरएक्टिविटी को भी इन्वॉल्व करें और उसका एडवांटेज लें। और नेचुरली ये एक अच्छी चीज़ है और मार्केटिंग में भी आपको उसका एक प्लस पॉइंट मिल सकता है। और इसी तरह ये जो से हमने लास्ट में जो ये लेक्चर की जो डिस्कशन जो एंड की थी वो हमने वहाँ पर की थी कि जहाँ पर हमने व्हाट आर द कंसर्न्स अबाउट ऑनलाइन मार्केटिंग, क्योंकि आजकल जो से लोग बाज़ का तंग आ जाते हैं, स्पेशली जो आपकी जंक मेल है वो मेल के जो आपको यानी आपने सब्सक्राइब नहीं करवाई हुई, आपने ऑप्ट इन नहीं किया हुआ, लेकिन इसके बावजूद आपको भेजी जा रही, तो एक कस्टमर का या इंटरनेट यूज़र्स का एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि जी हमें ये इन्फॉर्मेशन क्यों भेजी जा रही है और हमें ये इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए। तो वहाँ पर हमने डिस्कस किया था और फिर हमने बताया था कि जी वहाँ पर आप किसी की परमिशन के बगैर उसको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं भेजें और उसको ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट का ऑप्शन दें। तो ये सारी चीज़ें जो हमने इस चैप्टर में डिस्कस की थी, और उसके बाद हमने लेक्चर नंबर 19 था उसमें डिस्कस किया था एडवर्टाइजिंग एंड IMC मीडिया प्लानिंग, क्योंकि मीडिया के बगैर कुछ भी नहीं है। और मीडिया को हमने डिस्कस किया तो हमने बड़ा क्लियरली बताया था कि मीडिया जो है ये आपका सबसे ज़्यादा बजट कंज्यूमर भी है। आपकी जो एडवर्टाइजिंग या मार्केटिंग में जो आपकी सबसे ज़्यादा कॉस्ट जो सी है वो मीडिया से रिलेटेड है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपको मीडिया का भी आइडिया हो कि मीडिया होता क्या है, मीडिया का चूज़ कैसे करना है और मीडिया का रोल क्या है। तो ये सारी चीज़ें जो सी हमने डिस्कस की थी इस चैप्टर में, और उसमें जो पहला क्वेश्चन जो हमने एड्रेस किया दैट वाज व्हाट आर द स्टेप्स इन द मीडिया प्लानिंग प्रोसेस।
कि अगर आप मीडिया प्लानिंग करना चाहते हैं तो उसके स्टेप्स कौन कौन से हैं। फिर उसके बाद यह है कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन रीच एंड फ्रीक्वेंसी, आपको कुछ आइडिया देना था कि ताकि आप अच्छा मीडिया कैसे चूज़ करेंगे, अच्छे मीडिया की डेफिनेशन क्या है। तो उसके लिए आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी दी, कुछ डेफिनेशंस भी दी, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन थी रीच एंड फ्रीक्वेंसी की। उसके अलावा हाउ डू यू डिटरमिन अ मीडिया मिक्स, कि अगर आपने मीडिया मिक्स यूज़ करना है तो आप कैसे करेंगे। उसमें आपको एग्जाम्पल दी थी कि नॉट नेसेसरली अ मीडिया हु इज चार्जिंग यू हाई इट इज एक्चुअली एन एक्सपेंसिव मीडिया, क्योंकि अगर उसकी यानी कि रीच ज़्यादा है तो आपकी जो कॉस्ट जो सी पर मैसेज वो कम हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो सी हमने इस चैप्टर में डिस्कस की थी, व्हाट रोल डज कॉस्ट प्ले इन सेलेक्टिंग मीडिया, और आपको मैंने इसमें कुछ एग्जांपल भी दी थी और हमने इसको बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। और फाइनली इसमें एक और जो चीज़ आपको डिस्कस की, दैट इज़ वॉज व्हाट फैक्टर्स आर इन्वॉल्व इन स्केजुलिंग मीडिया, कि जब आप मीडिया को स्केजुल करने जा रहे हैं तो उसके फैक्टर्स कौन कौन से हैं, और आपको बाखूबी उनका अंदाज़ा भी होना चाहिए, और आपने उनके एडवांटेजेस को देखना है और डिसएडवांटेजेस को आपने मिनिमाइज करना होता है। फिर उसके बाद कंज्यूमर लेक्चर नंबर 20 था कंज्यूमर प्रमोशन एंड पैकेजिंग। अब अगर आप अपनी प्रोडक्ट को यानी कि शेल्फ से मूव करवाना चाह रहे हैं, आप अपनी सेल्स को इनक्रीज करना चाहते हैं, किसी भी वजह से आपके एक आपकी रिक्वायरमेंट बन जाती है, तो आपको कौन से यानी कि टूल्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं फॉर द पर्पस ऑफ सेल्स प्रमोशन। सिमिलरली इसी लेक्चर में हमने एंड पर पैकेजिंग को डिस्कस किया था कि पैकेजिंग क्या होती है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, और मार्केटर जो है वो कभी भी पैकेजिंग को अंडर एस्टिमेट नहीं करता, क्योंकि दिस इज़ द लास्ट पॉइंट वेयर द कस्टमर इंटरेक्ट विद योर प्रोडक्ट। तो इसमें जो हमने क्वेश्चन एड्रेस किए थे, हाउ डू सेल्स प्रमोशंस एड वैल्यू टू ए ब्रांड, पहली बात तो ये कि जी सेल्स प्रमोशन की वैल्यू क्या है और आपके ब्रांड को वैल्यू किस तरह वो ऐड करती है। फिर उसके बाद था व्हाट आर कंज्यूमर सेल्स प्रमोशंस डिजाइन टू अकॉम्प्लिश एंड व्हाट आर देयर स्ट्रेंथ्स एंड लिमिटेशंस। हमने यानी कि जितने भी सेल्स प्रमोशंस के आपके टूल्स जो से उनको डिस्कस किया, उनके प्रोज एंड कॉन्स बताए, क्योंकि ये अगेन डिपेंड करता है कि आपकी नेचर ऑफ प्रोडक्ट क्या है, आपकी कंपनी क्या है, और आप उसके साथ कैसे सेल्स प्रमोशन को अटैच कर रहे हैं। फिर उसके अलावा था व्हाट रोल डज पैकेजिंग प्ले व्हेन कंज्यूमर मेक ब्रांड डिसीजंस, अगेन पैकेजिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड गुड मार्केटर नेवर अंडर एस्टिमेट द इम्पोर्टेंस ऑफ पैकेजिंग। फिर लेक्चर नंबर 21 पब्लिक रिलेशंस एंड ब्रांड पब्लिसिटी। अगेन इन सर्टन सर्कमस्टांसिस पब्लिक रिलेशन जो सी है उसका बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। तो इस चैप्टर में जो हमने डिस्कस किया था ये था कि व्हाट इज पब्लिक रिलेशंस एंड हाउ डज इट रिलेट टू IMC, क्योंकि एक ज़माने में मार्केटर जो से पब्लिक रिलेशंस को सेपरेट करते थे और पब्लिक रिलेशन वाले जो से थे वो मार्केटर्स को सेपरेट करते थे, लेकिन अभी दोनों ने रियलाइज़ किया है कि मार्केटर और पब्लिक रिलेशंस के दरमियान स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होनी चाहिए, ये कोई सेपरेट फील्ड नहीं है, दे आर ओवरलैपिंग फील्ड, और इसीलिए इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन में इस चीज़ पे एम्फेसाइज किया गया है कि इसको मार्केटिंग के साथ लिंक किया जाए ताकि मार्केट में जो सा मैसेज जो सा है वो सेम कम्युनिकेट हो। इसमें हमने फिर नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस किया था व्हाट आर द स्ट्रेंथ्स एंड लिमिटेशंस ऑफ ब्रांड पब्लिसिटी, और उसके अलावा व्हाट आर द ब्रांड पब्लिसिटी टूल्स, के इफ़ यू वांट टू डू द पब्लिसिटी हाउ यू कैन यूज़, व्हाट सॉर्ट ऑफ द ऑप्शंस आर अवेलेबल। फिर फाइनली हमने डिस्कस किया था व्हाई इज कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट टू IMC प्रोग्राम्स, ये कस्टमर को एक कॉन्फिडेंस देती है, एक अश्योरेंस देती है, और कस्टमर इज एबल टू गेट द मोर रिलायबल इंफॉर्मेशन। फिर उसके बाद लेक्चर नंबर 22 डायरेक्ट मार्केटिंग द डायलॉग बिल्डर्स, इसमें हम डायरेक्ट मार्केटिंग में चले गए थे, और इसके ओपनिंग केस में मैंने आपको बताया था कि हाउ अ कंपनी इज़ यूजिंग सक्सेसफुली द डायरेक्ट मार्केटिंग। जो हमने इसमें क्वेश्चन एड्रेस किए थे, व्हाट आर द स्ट्रेंथ्स ऑफ डायरेक्ट मार्केटिंग, देन व्हाट इज़ द बिगेस्ट स्ट्रेंथ ऑफ डायरेक्ट मेल
दी बिगेस्ट लिमिटेशन, हमने उसके एवेल्यूएशन की थी, उसके प्रोज एंड कॉन्स, उसके अगर स्ट्रेंथ को देखा था तो उसकी लिमिटेशन को भी हमने डिस्कस किया था. देन व्हाट आर द स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस ऑफ टेली मार्केटिंग, अगेन अनदर वे टू डू द डायरेक्ट मार्केटिंग, टेली मार्केटिंग, उसके अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं. हाउ कैन डायरेक्ट मार्केटिंग एफर्ट्स बी एवेल्यूएट, अगर आपने इनको एवेल्यूएट करना है तो हाउ यू विल एवेल्यूएट द डायरेक्ट मार्केटिंग एफर्ट्स, और इट्स वेरी इजी. इजी इस तरह है कि आपको इमीडिएट पता चल जाता है कि जी आपका डायरेक्ट मार्केटिंग का रिस्पॉन्स क्या है और उसके नतीजे में आपकी सेल जनरेट हुई या नहीं हुई. व्हाट आर द मेजर इश्यूज एंड कंसर्न्स रिलेटेड टू डायरेक्ट मार्केटिंग, फिर हमने कुछ इश्यूज और कंसर्न डिस्कस किए थे. अगेन इसमें जो सबसे बड़ा इश्यूज वही है प्राइवेसी का. एक बंदे को आप ये नहीं कि अगर कॉल कर रहे हैं तो कहीं उसको आप डिस्टर्ब तो नहीं कर रहे, उसने आपको अलाउ किया है, तो ये सारे प्राइवेसी से रिलेटेड हैं, जिसमें एडवांस कंट्रीज़ में काफ़ी यानी कि काम हुआ है. लेकिन अभी हमारे यहाँ पर ऐसा इतना बड़ा कंसर्न नहीं है, लेकिन नेचुरली इट्स अ ग्रोइंग कंसर्न एंड कंज्यूमर नाउ टेकिंग इट वेरी सीरियसली. फिर लेक्चर नंबर 23 और लेक्चर नंबर 24, ये दो लेक्चर जो से थे ये मैंने स्पेशली यानी कि तैयार किए थे आपके लिए ऑन द टॉपिक ऑफ पर्सनल सेलिंग, और इनको डिवाइड कर दिया. लेक्चर नंबर 23 जो सा था ये प्रीलिमिनरी स्टेप्स इन द सेलिंग प्रोसेस था, और लेक्चर नंबर 24 जो सा था वो एडवांस स्टेप्स इन सेलिंग प्रोसेस. इसमें जो हमने क्वेश्चन एड्रेस किए थे, हाउ डज पर्सनल सेलिंग वर्क एंड व्हाट आर इट्स ऑब्जेक्टिव्स, व्हाट इज द पर्सनल सेलिंग प्रोसेस, प्रीलिमिनरी स्टेप्स इन द सेलिंग प्रोसेस, और उसके बाद जो लेक्चर नंबर 24 था उसमें थे आपके एडवांस स्टेप्स इन द सेलिंग प्रोसेस, और उसमें आपके जो क्वेश्चन थे व्हाट इज द पर्सनल सेलिंग प्रोसेस, एडवांस स्टेप्स इन द सेलिंग प्रोसेस, एंड हाउ इज पर्सनल सेलिंग मैनेज एंड हाउ डज इट रिलेट टू एन आईएमसी प्रोग्राम. अब रीज़न क्या थी कि ये दो लेक्चर जो पर्सनल सेलिंग पे देने की, कि आई रियलाइज कि हमारे कंट्री में मोस्टली हम लोग कहते हैं जी मार्केटिंग जॉब, लेकिन एक्चुअली वो मार्केटिंग जॉब नहीं होती है, इट्स प्योरली सेलिंग एनवायरनमेंट. बट इवन समटाइम्स वी हैव द डिजिग्नेशन लाइक द मार्केटिंग मैनेजर, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, बट इफ यू सी एंड गो थ्रू इट्स रूटीन और जॉब डिस्क्रिप्शन, ही इज़ बेसिकली इन्वॉल्व प्योरली इन सेलिंग एक्टिविटीज़. तो अगर आप क्या नाम है इस किस्म के इन्वायरमेंट में हों तो आपको बखूबी अंदाज़ा होना चाहिए कि यार सेलिंग होती क्या है, और अगर आप सेल को एज ए कैरियर लेना चाहते हैं तो हाउ यू कैन सर्वाइव. फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू आई हैव टू लेक्चर्स ऑन सेलिंग एंड आई डिस्कस इन डिटेल कि सपोज इफ यू आर इन सेलिंग प्रोफेशन तो हाउ यू कैन सर्वाइव, हाउ यू कैन बी अ सक्सेसफुल सेल्स पर्सन, और अगर आप नहीं भी हैं तो सेलिंग स्किल्स हमेशा आपको हेल्प करते हैं. फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू वी हैव टू लेक्चर्स एंड वी विल गो इनटू द डिटेल ऑफ सेल्स और सेलिंग प्रोसेस. लेक्चर 25 जो ज़्यादा इसमें फिर हमने ओवरऑल इसको डिस्कस किया था कि एडवर्टाइजिंग रोल इन मार्केटिंग, कि एडवर्टाइजिंग का रोल क्या है मार्केटिंग में. हालांकि हम सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके थे लेकिन यहाँ पर हमने एक तरह से उसको रीकैप किया है, और उसमें द की प्लेयर्स एंड मार्केट्स हम डिस्कस किया, मार्केटिंग प्रोसेस को डिस्कस किया, हाउ एजेंसीज वर्क, द डायनेमिक्स ऑफ मॉडर्न मार्केटिंग, और ये सारी चीज़ें जो सी हैं ये हमने डिस्कस की थी इस लेक्चर नंबर 25 में. देन वी हैव द लेक्चर नंबर 26 जिसमें हमने डिस्कस किया मार्केटिंग स्ट्रेटजी पार्टनरिंग टू बिल्ड कस्टमर रिलेशनशिप, कि अगर आपने कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप बनाने हैं, क्योंकि हम मार्केट में इस चीज़ पे एम्फेसाइज करते हैं कि यू शुड हैव स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप विद योर कस्टमर्स, और मार्केटर्स की एक और भी यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो लॉन्ग टर्म जो है वो रिलेशनशिप डिवेलप करें. तो इस चैप्टर में हमने वही सारी चीज़ें डिस्कस की थी कि व्हाट इज स्ट्रेटेजिक प्लानिंग, द की बिजनेस पोर्टफोलियो एंड मैट्रिक्स, पार्टनरिंग टू बिल्ड कस्टमर रिलेशनशिप, वेरियस स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग ऑप्शंस, एंड डेवलपिंग एंड इंटीग्रेटेड मार्केटिंग मिक्स,
और ये सारी चीज़ें जो सी हैं वो हमने डिस्कस की थी। अगेन इट्स अ सम सॉर्ट ऑफ रीकैप जो हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ था कि आपको बताना था कि जी ये चीज़ें जो हमने कवर की हैं अगर आप इनको यूज़ करेंगे इकट्ठा तो ये एडवांटेज होगा कि यू आर एबल टू इस्टेब्लिश कस्टमर लॉयल्टी। फिर उसमें यह है कि जब हम कोई भी आपने देखा होगा कि जब हम कोई भी काम करते हैं तो उसके एंड पे ये होता है कि हाउ यू कैन एवेल्यूएट। जब हम इस स्टेज पे पहुंचे देन आई रियलाइज कि आपको ठीक है कोर्स जो सदा आपका मार्केटिंग प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन है लेकिन आप बीइंग अ मैनेजर आपको कहीं ना कहीं पर एवेल्यूएशन भी करनी पड़ेगी कि हमारी परफॉर्मेंस कैसी है, हम कहाँ पर खड़े हैं। और अगर आपको किसी ऐसी चीज़ की एवेल्यूएशन करनी पड़ जाए कि जो आपने नहीं कवर किया तो हाउ यू कैन डिवेलप एन इफेक्टिव एवेल्यूएशन प्लान। तो फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू एक बहुत सिंपल आपके साथ व्हाट आर द कॉमन मेथड्स ऑफ मेजरमेंट्स के पहले तो मेथड्स आपसे डिस्कस हुए थे, फिर उसके बाद ही कंट्रोल एंड एवेल्यूएशन प्रोसेस बहुत सिंपल इजी जो सा आपको एक कंट्रोल एंड एवेल्यूएशन प्रोसेस आपके साथ शेयर किया गया था, एवेल्यूएटिंग इफेक्टिवनेस, स्टेजेस ऑफ कॉपी टेस्टिंग एंड मीडिया एवेल्यूएशन, कंपेन एंड IMC एवेल्यूएशन, और ये सारी चीज़ें जो सी हैं आपके साथ डिस्कस हुई थी। और अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यही था कि आपको मालूम हो कि अगर आप क्या नाम में किसी भी प्लान को एवेल्यूएट करना चाहते हैं तो आपको मालूम हो कि हाउ यू विल एवेल्यूएट। लेक्चर नंबर 28 का टॉपिक था टैपिंग इनटू ग्लोबल मार्केट। फिर एक ये भी था कि अगर क्या नाम में आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है ग्लोबल मार्केट में या इंटरनेशनल लेवल पर काम करने की या इंटरनेशनल बिजनेस से रिलेटेड तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो कि लोकल बिजनेस में और ग्लोबल बिजनेस में फ़र्क क्या होता है। फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू इसमें हमने जो क्वेश्चन एड्रेस किए व्हाट फैक्टर्स शुड बी कंपनी रिव्यू बिफोर डिसाइडिंग टू गो अब्रॉड, आपको मालूम होना चाहिए कि आज अगर आपकी कंपनी लोकल है और यानी कि इट प्रोग्रेस एंड इट इम्प्रूव एंड नाउ दे वांट टू गो टू द इंटरनेशनल मार्केट तो व्हाट इज़ द क्राइटेरिया हाउ दे कैन एंटर इनटू इंटरनेशनल मार्केट। और इसमें जो सेकंड क्वेश्चन था दैट वाज हाउ कैन कंपनीज इवैल्यूएट एंड सेलेक्ट स्पेसिफिक फॉरेन मार्केट्स टू एंटर। द नेक्स्ट वन इज व्हाट आर द मेजर वेज ऑफ एंटरिंग अ फॉरेन मार्केट, टू व्हाट एक्सटेंट मस्ट द कंपनी अडॉप्ट इट्स प्रोडक्ट्स एंड मार्केटिंग प्रोग्राम टू ईच फॉरेन कंट्री। अगेन द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव वाज टू गिव यू सम आइडिया इफ यू आर हैविंग एनी इंटरेस्ट इन इंटरनेशनल मार्केटिंग, यू वांट टू एंटर इनटू इंटरनेशनल मार्केट और यू वांट टू मेक अ कंपैरिजन, तो आपके पास थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हो, आपको आइडिया हो जो कि इस लेक्चर में कोशिश की है कि आपको कम्युनिकेट किया जा सके। और इस लेक्चर का जो एंड हुआ था दैट वाज हाउ शुड द कंपनी मैनेज एंड ऑर्गेनाइज इट्स इंटरनेशनल एक्टिविटीज। उसके बाद लेक्चर नंबर 29 इंट्रोड्यूसिंग न्यू मार्केट ऑफरिंग, तो यहाँ पर फिर एक चीज आया कि अगर आप क्या नाम है न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट या न्यू प्रोडक्ट के साथ अगर आप प्ले कर रहे हैं तो उसमें क्या फ़र्क है। तो यहाँ पर भी 29 और 30th लेक्चर में जो से हमने प्योरली बात की थी न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट की या हाउ यू कैन इंट्रोड्यूस न्यू प्रोडक्ट इनटू द मार्केट, चीज़ें बहुत सारी वही कॉमन थी लेकिन नाउ वी आर एवेल्यूएटिंग ऑल दोज थिंग्स फ्रॉम द न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू। व्हाट चैलेंजेस डज अ कंपनी फेस इन डेवलपिंग न्यू प्रोडक्ट एंड सर्विसेज, then we discuss what organizational structures and processes do managers use to manage new product development, what are the main stages in developing new product and services, and then what is the best way to manage the new product development process, and finally what factors affect the rate of diffusion and consumer adoption of newly launched product and services। ab ye ki wo sare jo information aapke sath share ki gayi thi previous lecture mein उस सारी चीज़ों को लिंक किया गया विद न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट। और लेक्चर नंबर 30 में भी यही था कि न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजिक लॉन्च प्लानिंग कि अगर आपको उसके लिए कोई प्लान बनाना पड़ जाए न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट में तो आप उसको कैसे बनाएंगे, उसके लिए फिर यही था कि न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजी कि हाउ यू मेक अ स्ट्रेटजी, न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस कि वो प्रोसेस क्या है, फिर मार्केटिंग स्ट्रेटजी डेवलपिंग हाउ यू विल डेवलप अ मार्केटिंग स्ट्रेटजी प्योरली फॉर द न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट, फिर स्ट्रेटजिक लॉन्च प्लानिंग कि अगर आप उस पर लॉन्च पे जा रहे हैं जिस पर हमने डिस्कस किया था कि इट्स रियली वेरी क्रिटिकल
और बाद लोग तो कहते हैं जी 90% में, हमने ये भी कहा कि जी 90% बहुत रेयर केस में है, जो एवरेज परसेंटेज है दैट इज़ 40% प्रोडक्ट फेल एट दियर लॉन्च. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड क्रिटिकल फ्रॉम द मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू. तो उस पर हमने काफ़ी डिटेल डिस्कशन की थी कि आपने लॉन्च को कैसे प्लान करना है और कैसे आपने फेलियर को अवॉइड करना है, हाउ ब्रांड इक्विटी प्रोवाइड्स वैल्यू एंड द इवैल्यूएशन टास्क इन द न्यू प्रोडक्ट प्रोसेस. फिर उसके बाद हमारा जो फॉर्मल लास्ट लेक्चर था लेक्चर 31, उसमें हमने मैनेजिंग अ होलिस्टिक मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन फॉर द लॉन्ग रन, कि अगर आपको एक मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशंस को मैनेज करना पड़ जाए, उसको रन करना पड़ जाए एज ए हेड और एज ए टीम लीडर, कि यू आर लुकिंग आफ्टर अ डिपार्टमेंट और ऑर्गेनाइजेशंस फ्रॉम द मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू, तो आप फिर उसको कैसे करेंगे. तो फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू फिर आपके साथ कुछ सर्टन इन्फॉर्मेशन शेयर की गई थी और वो सारी चीज़ें जो अगेन बेस कर रही थी हमारे प्रीवियस लेक्चर्स पर कि व्हाट आर इम्पॉर्टेंट ट्रेंड्स इन मार्केटिंग प्रैक्टिसेस. आपको मालूम होना चाहिए कि मार्केटिंग में न्यू ट्रेंड्स क्या हैं, इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स क्या हैं, ताकि आप जब भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाएँ तो आप उनको ही फॉलो करें, उन ट्रेंड्स को इनकॉर्पोरेट करें. व्हाट आर द कीज टू इफेक्टिव इंटरनल मार्केटिंग. फिर हमने इसमें डिस्कस किया था हाउ कैन कंपनीज बी रिस्पॉन्सिबल सोशल मार्केटर्स. अगेन आजकल यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बहुत बात हो रही है कि जिस एनवायरनमेंट में या जिन लोगों के साथ आप काम कर रहे हैं आप उनका भी ख्याल रखें और यू विल नॉट डू एनीथिंग दैट क्रिएट प्रॉब्लम फ्रॉम सोशल पॉइंट ऑफ व्यू, एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू और एनी इशू विल नॉट अराइज दैट डैमेज द इमेज ऑफ यूर ऑर्गेनाइजेशन. तो यहाँ पे भी यही थी चीज़ें. फिर हाउ कैन ए कंपनी इम्प्रूव इट्स मार्केटिंग स्किल्स और फाइनली व्हाट टूल्स आर अवेलेबल टू हेल्प कंपनीज मॉनिटर एंड इम्प्रूव देयर मार्केटिंग एक्टिविटीज. और यहाँ पर आके हमने फिनिश किया था, आज का लेक्चर भी फिनिश करते हैं. लेकिन इस तरह हर लेक्चर के एंड पर कोई अच्छी बात होती थी तो आज के लेक्चर के एंड पर बज़ाहिर कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन अच्छी बात फिर भी है. और आज की अच्छी बात यह है कि आपसे प्रीवियस 31 लेक्चर्स में जितनी भी अच्छी बातें शेयर की गई उनमें से कोई भी अच्छी बात आपसे एग्ज़ाम में नहीं पूछी जाएगी. लेकिन मेरी ख्वाहिश होगी कि आप वो जो 31 अच्छी बातें आपके साथ शेयर की गई आप उनको अपनी डेली लाइफ की एक हिस्सा बनाएं. जब आप उनको अपने डेली लाइफ का हिस्सा बनाएंगे, उस पर आप अमल करेंगे, उनको फॉलो करेंगे, तो इंशाल्लाह उसका एडवांटेज आपको ज़रूर मिलेगा. इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा. अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा. मैं दुआ गो रहूँगा कि अल्लाह मियाँ आपको दुनिया और आखरत दोनों में सुरखरू फरमाए, और ये उम्मीद रखूँगा कि आप मेरे लिए भी दुआ करें. इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज़.